इसका साउंड आप सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। तो दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा बाइक में ऐसा साउंड आप सुने होंगे। तो क्या करें या क्या हमें ऐसा करना चाहिए कि ऐसा साउंड ना आए और ना ही इसका प्लेट जल्दी ख़राब हो और डिस्क पैड भी ज़्यादा दिन तक चले। तो अगर ये सब भी आपको जानना है तो वीडियो को अंत तक ज़रूर बने रहें। जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पैड यहाँ पर घिस चुका है एक साइड से, और एक ही प्लेट क्यों घिसता है। तो वीडियो आपको बहुत ही काम आने वाला है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे बहुत ज़्यादा डस्ट वगैरह है, और ये देख पा रहे हैं ये है होंडा का पैड। और कौन सा कंपनी का बेस्ट है और कौन सा हमें लगाना चाहिए, वो तो इस वीडियो को अंत तक बने रहिएगा तो आपको मालूम हो जाएगा। तो ये पहले मैं आपको इसलिए दिखा देता हूँ ताकि आप भी जब भी लगवाएं तो इसमें अच्छी क्वालिटी और अच्छी कंपनी का ही लगाएं, ताकि ये काफ़ी ज़्यादा दिन तक भी चले और जो पैड होता है उसके वजह से प्लेट में कोई नुकसान ना हो। नहीं तो डुप्लीकेट लगाने से क्या होगा कि उसमें रेत ज़्यादा होने की वजह से वो घिस देता है प्लेट को भी। और यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दोस्तों डस्ट वगैरह है, जिसकी वजह से ये नहीं निकल पा रहा है, और ये सर्विस समय पर न देने की वजह से ऐसा हुआ है। तो क्या होता है कि डिस्क को कभी कोई सर्विस नहीं करवाता, ऐसे ही चलाता रहता है। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत के बाद ये निकल चुका है, इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट वगैरह लगा हुआ है। तो मैं इसको पहले साफ़ कर लेता हूँ, थोड़ा वक्त देना पड़ेगा, लेकिन इसको मैं अच्छे से साफ़ करूँगा। तो अब सफाई करने के बाद में देखिए ये काफ़ी प्लेन हो चुका है। इसमें ग्रीस लगा करके मैं इसमें लगा दिया हूँ, और इसको मैं चेक कर लिया हूँ, ये जंपिंग का काम कर रहा है। आप भी पहले इसको चेक ज़रूर कर लें। और दोस्तों, पैड लगाने के बाद में आप टेस्ट ड्राइव ज़रूर करें। और कोई राइडर भाई आप देख रहे हैं मेरा वीडियो, तो आप खुद ऐसा काम कभी ना करें, क्योंकि ये ब्रेक का काम है और इसमें ज़रा सा भी मिस्टेक होगा तो आप गिर सकते हैं। तो मैकेनिक के पास ही जा कर के जिसका सर्विस करवाएं, और इसको समय पर सर्विस देना बहुत ज़रूरी है। इसकी वजह से पैड का लाइफ भी रहेगा, और ये घिस घिस का आवाज़ जो आता है वो भी आपको नहीं आएगा, और ना ही आपका जल्दी प्लेट खींचेगा। तो एक बोल्ट यहाँ पर होता है, जो कि मैं फुल टाइट इसको करूँगा अभी। अब इसमें मैं ग्रीस लगा करके डिस्क पैड सेट करके अब इसको सेट कर लेता हूँ। अब इसमें 2 बोल्ट होता है, इन दोनों को मैं लगा लूँगा। उसके बाद का मैं रिज़ल्ट आपको दिखा देता हूँ। और समय पर इसको ज़रूर सर्विस करवाएं दोस्तों, ताकि पैड भी आपको बचे और साउंड भी नहीं आए। देखिए व्हील घुमाने के बाद में इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है, जैसा कि पहले काफ़ी ज़्यादा साउंड था। उम्मीद है मेरा यह छोटा सा वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें।